हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल वेड एंड साइंस। आज हम सैनी एक्सवेटर 500 का आईएसजी इंजन का इंजेक्टर रिप्लेस कर रहे हैं। वॉच दिस वीडियो, ये वीडियो में बने रहें, वीडियो स्किप मत कीजिएगा। अभी हम इस आईएसजी इंजन के बारे में आपको कुछ जानकारी दे रहे हैं। इस पे प्रॉब्लम ये आया था इंजन में, कॉमन रेल 1 का इंजेक्टर 3 इंजेक्टर फेल हो गए थे, तो मशीन दब रही थी। इसकी वजह से हमने कॉमन रेल 1 का इंजेक्टर बाहर निकाले थे और उसके बाद हम अभी दूसरा इंजेक्टर रिप्लेस कर रहे हैं। ये 3 इंजेक्टर हम लोग अभी जो नया बना के लेके आए हैं रिपेयर करके, उसको अभी हम चेंज कर रहे हैं। ये देख सकते हैं आप। जो कि इस तरह से दिखता है आईएसजी इंजन का रोकर, लीवर एंड इंजेक्टर। और काफ़ी हैवी इंजन है ये। 500 HP में आता है ये। हॉर्स पावर 500 हॉर्स पावर का ये इंजन है और काफ़ी हैवी मशीन है ये। और ये माइनिंग वगैरह और बड़े बड़े कामों के लिए ये इस्तेमाल करते हैं इसको। और ये मशीन, जो हैवी मशीन, जितनी भी बड़ी मशीन रहती है ना, ये ज़्यादातर ख़राब नहीं होते हैं और हैवी पार्ट है इस पे और पावर भी बहुत है इसमें। और यहाँ पे देख सकते हैं आपको ये नया इंजेक्टर, जो ये पुराना इंजेक्टर यहाँ पे रखा हुआ है। और अभी एक कर दिए हैं, अभी 2 बाकी हैं और ये हो गया है पूरा। वॉच दिस वीडियो सर, ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।